अगर बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा तो बेलन को काट लो और पॉट के साथ लगाकर गियर बना दो। अब एक लकड़ी लगाकर दूसरा गियर अटैच कर लो, फिर एक बेल्ट को गियर में लगाकर पैडल से जोड़ दो। अब चप्पलों को लकड़ी के साथ अटैच करके पैडल घुमाते ही बच्चा पढ़ने लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रील मेरी मम्मी तक नहीं पहुंचनी चाहिए। मगर क्यों? समझ रहे हो? भाई 500 ले ले, वीडियो डिलीट कर दे। सही कह रहे हो सर आप। अब होगा कमबैक।